हाय फ्रेंड्स, मैं अंकित आप सबका वेलकम करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल और अबाउट स्मॉल बर्ड में। आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे, अपने बर्ड्स का भी बहुत अच्छे से ख्याल भी रख रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो का टॉपिक होने वाली है वो सभी आप सब भाइयों के कमेंट्स के ऊपर होने वाली है। आप में से काफ़ी भाइयों ने मुझसे कहा था कि भाई आप अगर फ्रिंचेस का सेटअप बना ही रहे तो साथ ही साथ आप जो है कुछ एग्जॉटिक फ्रिंच भी लाइए और उसके साथ ही साथ जो है आप एक जंबो फ्रिंच का भी सेटअप बनाइए। तो फ्रेंड्स, आप सभी के लिए मैं 10 पेयर जो है 10 पेयर जंबो फ्रिंचेस के लेके आ चुका हूँ। जो मैं अभी पेयर्स लेके आया हूँ वो सेमी अडल्ट है, मतलब कुछ 1-1.5 महीने में वो अडल्ट हो जाएंगे और जो है ब्रीडिंग भी स्टार्ट कर देंगे। और फ्रेंड्स, आप जो ये देख रहे हैं ये सारे मेरे नॉर्मल जेब्रा फ्रिंच और फ्लोरिडा फ्रिंच के जो पेयर्स है उनका सेटअप है और इसमें काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस भी आई हुई है। और ये पीछे देख सकते हैं फ्रेंड्स, जावा है, ये आप सब देख सकते हैं। जावा की भी कुछ प्रोग्रेस आई हुई है पर मैं इनको भी डिस्टर्ब नहीं कर रहा हूँ, कारण इनका जो है ये फर्स्ट ब्रीडिंग है, इसलिए मैं इनको डिस्टर्ब नहीं कर रहा हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। और उससे पहले आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में बने बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो डालूँ तो उसकी डायरेक्ट नोटिफिकेशन जो आपके फ़ोन या पीसी तक पहुंच जाए और हमारी इंटरेस्टिंग वीडियो जो है आप देख सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको दिखाते हैं वो 10 पेयर्स और उनका जो है किस तरीके से पेयरिंग करनी है, वो सारी चीज़ें भी मैं आपको दिखाऊंगा आगे वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको वो 10 पेयर्स। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं, ये जो है 10 पेयर्स में जेब्रा फ्रिंच 10 पेयर्स जो है मैं अपने जंबो फ्रिंचेस के लेके आऊँगी। सेमी अडल्ट है और इसमें से कुछ जो है अभी बेबीज़ भी है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जो है इनका साइज़ जो है फ्रेंड्स बहुत अच्छा साइज़ है, क्योंकि जैसे कि आप जानते हैं जंबो फ्रिंच का साइज़ नॉर्मल फ्रिंच से बड़ा होता है, पर इनका साइज़ जो है बहुत ही अच्छा है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मैं सारे कलर्स के जो इसमें पाइड भी है, वाइट भी है और ब्लैक वाले भी है और जो है अपने ग्रे कलर वाले भी है, हर तरह के जो है वो अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं ये सारी चीज़ें मैं लेके आया हूँ। आप सभी भाइयों के कमेंट्स पे आप में से कुछ भाइयों ने मुझसे कहा था कि आप जो है एक जंबो फ्रिंच का भी सेटअप बनाइए, तो उन सभी के भाइयों के रिक्वेस्ट पे ये जो है मैं जंबो फ्रिंचेस के 10 पेयर्स लेके आया हूँ। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, काफ़ी एक्टिव है फ्रेंड्स। अब मैं इनकी पेयरिंग भी कर दूंगा, क्योंकि इनके जो है मेल फीमेल अब पहचान में आने लगे, तो मैं इनकी जो है पेयरिंग भी कर दूंगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो थी वो इसी टॉपिक के ऊपर थी, जंबो फ्रिंचेस के ऊपर। एक्चुअली जेब्रा फ्रिंच का मेरा सेटअप बड़ा है तो इसलिए बार बार जेब्रा फ्रिंच आ जाता है मुंह में, मतलब बोलने में जेब्रा फ्रिंच आ जाता है, पर वो जो है जंबो फ्रिंचेस के अभी मैं कुछ नए पेयर्स लेके आया हूँ, तो इनकी जो है पेयरिंग भी मैं आपको आगे बताऊँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी और एक नई वीडियो नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स, तब तक आप अपना ख्याल रखिए और अपने बर्ड्स का भी अच्छे से ख्याल रखते रहिए।